ये देखो भाई वीडियो मजा आने वाला है, पूरा देखना भाई। बेटा आपको याद है पापा जब मैं एनिमल्स 5 साल की का एक्टिंग था कर तो रहे मेरे हैं सारे भाई। दोस्त क्रिकेट खेलने जा रहे थे, मैं भी जाना चाहता पापा, था पापा, पर आपको आपने सिर्फ मुझे मना बोलना कर दिया है। था। उसी सीन को रिप्ले करना है, आपको कुछ नहीं करना है पापा, आपको सिर्फ पापा पापा कहना, अभी मैं मजा आपकी आएगा एक्टिंग भाई, करूंगा। वीडियो पूरा शिद्दत देखना से करना पापा, मेरे पास एक ही मौका प्लीज। है। भाई के पास एक ही मौका है, एक्टिंग करने दो। ओ भाई सिगरेट जला लिया। एक्शन पापा। एक्शन। पापा मैं क्रिकेट खेलने जाऊं? ओ क्रिकेट खेलने जाओ। पापा। अभी देखना भाई। पापा। ये चप्पल निकाल मारने लगा। ओ भाई मजा आ गया, सब्सक्राइब कर दो भाई।